तो हे नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग। स्वागत है फ्रेंड आपका इंडियन स्मार्ट गेमर चैनल पर। तो यार आज हम करने वाले 20,000 रुपये में एक राइकर फुल्ली गेमिंग पीसी बिल्ड। तो हाँ यार, अगर आप सोच रहे होगे कि 20,000 रुपये मेरे पास है लेकिन मैं मतलब गेमिंग पीसी बिल्ड वगैरह नहीं कर सकता, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। आप 20,000 रुपये में राइकर भी एक गेमिंग पीसी बिल्ड कर सकते हो। अगर आपके मन में शौक है गेमिंग वगैरह करना है, नॉर्मल काम करने है, एडिटिंग वगैरह करना है, तो आप सब इस जो कि पीसी के साथ में कर सकते हो। लेकिन हाँ, अगर आप सोच रहे होगे कि यार काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न टाइटल जो कि RA AAA टाइटल वगैरह है, ऐसे जो कि गेम में मैं अच्छे खासे मतलब खेल लूँगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं भाई। यहाँ पर आप 720 मीडियम टू मतलब लो सेटिंग पर गेम खेल सकते हो। और यहाँ पर जो कि आपको FPS है वो आपको 40 to 40 है और 45 FPS आपको हर जो कि गेम में देखने के लिए मिलेगी 720p लो टू मीडियम सेटिंग पर। लेकिन हाँ, ये जो कि मतलब पीसी बिल्ड होने वाला काफ़ी ज़्यादा फ्यूचर प्रूफ होने वाला है। अगर फ्यूचर में रहकर किसी में आप कोई भी ग्राफिक्स कार्ड इंक्लूड करते हैं तो आप डायरेक्टली आपको गेमिंग में आपको जम देखने के लिए मिलेगा। डायरेक्टली आप जो कि 720 पर गेम कर रहे हैं तो आपको फुल HD में यानी कि 1080 में जो कि मीडियम टू हाई गेमिंग यहाँ पर आप जो कि कर सकते हो। डायरेक्टली आपको इतना अच्छा खासा जो कि जंप आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ये जो कि पीसी बिल्ड होने वाला है वो फ्यूचर प्रूफ भी होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं जो कि पीसी बिल्ड को, और मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर आपको कौन से पार्ट इंक्लूड करना चाहिए और 20,000 रुपये में रहकर आप किस तरह से गेमिंग वगैरह करवा सकते हो। तो चलिए करते इस जो कि वीडियो को शुरू। इस वीडियो को शुरू करने से पहले इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए ताकि मुझे थोड़ी सी मोटिवेशन मिल सके आपकी तरफ से। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके साथ का बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि यहाँ पर हम जो कि गेमिंग पीसी, गेमिंग बिल्ड और जो कि गेमिंग के जितने भी जो कंपोनेंट वगैरह, एक्सेसरीज वगैरह आते हैं, सब कुछ यहाँ पर जो कि हम यहाँ पर इस जो कि चैनल पर करते हैं। तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करके साथ का बेल आइकन प्रेस करें ताकि गेमिंग रिलेटेड में कोई भी वीडियो डालो तो वो आपको बिल्कुल भी मिस ना हो पाए। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस जो कि पीसी बिल्ड का मोस्ट इंपॉर्टेंट कंटेंट वो है इसका जो कि प्रोसेसर। तो यहाँ पर हमने जो कि यूज़ किया है AMD Ryzen का Ryzen 3 2200G। तो यहाँ पर आप मुझे कमेंट करेंगे भाई अब जो कि Ryzen की थर्ड जो कि जनरेशन आई है तो उसमें से क्यों यहाँ पर जो कि प्रोसेसर यूज़ नहीं किया। तो यहाँ पर मैं आपको इतना ही बताना चाहूँगा कि Ryzen का जो कि थर्ड जनरेशन और यहाँ पर जो कि हमने यूज़ किया है Ryzen 3 2200G, तो यहाँ पर जो कि FPS में आपको जो कि डिफरेंस देखने को मिलेगा वो सिर्फ 4 या फिर 5% का ही देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको इतना ही ज़्यादा जो कि बड़ा जंप देखने के लिए नहीं मिलेगा। लेकिन प्राइस वाइज देखेंगे तो यहाँ पर आपको 2 या फिर जो कि 2,500 रुपये का काफ़ी ज़्यादा बड़ा गैप यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो यार इसमें कोई सेंस नहीं बनता है कि कुछ 3-4 FPS को बढ़ाने के चक्कर में हम जो कि 4-5 मतलब 2 या फिर 2,500 रुपये ज़्यादा दे, तो ये कोई सेंस नहीं बनता है। इसी वजह से हमने जो कि ये प्रोसेसर यहाँ पर जो कि इंक्लूड किया है। और इस जो कि प्रोसेसर के बारे में तो मैंने आपको बता दिया है, ये आपको 720 पर लो टू मीडियम तक आपको गेमिंग करवा कर देता है। अब बात करते हैं इस जो कि पीसी बिल्ड के रैम्स के बारे में। तो यहाँ पर हमने जो कि एक रैम यूज़ किया है वो Corsair की तरफ से 8GB की स्टिक्स यहाँ पर जो कि यूज़ की है, क्योंकि जो कि हमने मदरबोर्ड लिया है यहाँ पर आपको 2 मेमोरी कार्ड का स्लॉट देखने के लिए मिल जाते हैं। तो यहाँ पर हमने 8GB की एक ही स्टिक यहाँ पर जो कि ली है। अगर आपको फ्यूचर में आप ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पर जो कि इंक्लूड करते हो तो हो सकता है आपको जो कि एक और रैम की ज़रूरत पड़ेगी, तो वहाँ पर आप जो कि अपडेट है मतलब अपग्रेड है वो काफ़ी अच्छी तरह से कर सकते हो। तो यहाँ पर हमने जो कि लिए है वो 3000 मेगाहर्ट्ज़ पर आपको देखने के लिए मिल जाती है। अगर आप इसे ओवर क्लॉक कर सकते हो तो बड़े ईजी तरह से आप इसे ओवर क्लॉक भी कर सकते हो, जो कि मेरे हिसाब से 8GB इस जो कि पीसी बिल्ड के हिसाब से मोर देन इनफ है। अगर बात करते हैं यहाँ पर इस जो कि पीसी बिल्ड के मदरबोर्ड के बारे में, तो यहाँ पर हमने इसे जो कि यूज़ किया है वो है ASRock की तरफ से A320MHDV। अगर इस मदरबोर्ड की बात करें तो बेसिक सा मदरबोर्ड है, हमारा पूरा काम है इस जो कि मदरबोर्ड के साथ तो होने वाला है। यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरह से जो कि चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पर आपको HDMI का पोर्ट्स भी देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि आप काफ़ी सारे जो कि मॉनिटर है वो आपको HDMI का सपोर्ट के साथ ही आते हैं। तो यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगा। हमारा काफ़ी अच्छी तरह से काम इस पर होने वाला है। यहाँ पर आप जो कि रैम्स का वगैरह और क्लॉक भी अच्छी तरह से कर सकते हैं, यहाँ पर कोई भी आपको प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगी। रही बात यहाँ पर हमारे जो कि स्टोरेज डिवाइस की, तो यहाँ पर हम जो कि कॉम्बो यूज़ करने वाले यानी कि SSD और HDD का यहाँ पर जो कि कॉम्बो यूज़ करेंगे, क्योंकि हमारा जो कि SSD में रहेगा अपने जो कि विंडोज़ वगैरह और जो भी ज़रूरी सॉफ्टवेयर वगैरह वो उसमें रहेंगे, ताकि हमें जो कि परफॉर्मेंस है वो थोड़ी सी अच्छी और देखने के लिए मिल सके। और काफ़ी सारे लोग हैं ना मतलब SSD स्किप कर देते हैं बजट में रहकर, उनको लगता है SSD काफ़ी ज़्यादा मतलब प्राइस वगैरह ज़्यादा होते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं यार, प्राइस थोड़ा बहुत जो कि ज़्यादा होता है लेकिन उतनी ज़्यादा परफॉर्मेंस आपको
दिलाकर देती है। तो मेक श्योर आप कोई भी पीसी बिल्ड कर रहे हो तो वहाँ पर SSD इंक्लूड जरूर करें। तो यहाँ पर हमने जो कि SSD लिया है वो WD की 240 GB की यहाँ पर जो कि यूज़ किया है और जो काफ़ी अच्छी तरह से आपको जो काम होने वाला है। अगर बात करते हैं यहाँ पर जो कि मास स्टोरेज के बारे में, तो यहाँ पर हमने दी है WD की 1 TB की SSD, जो कि यार काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरह से हमारे जो कि सारा जो कि स्टोरेज वगैरह होने वाला है उस जो कि हमारा HDD के साथ यहाँ पर आपको होने वाला है। तो इस बार हम जो कि कॉम्बो यूज़ करेंगे जो कि यार काफ़ी अच्छी तरह से आपको परफॉर्मेंस दिलाकर देने वाला है। रही बात पावर सप्लाई की, तो यहाँ पर हमने कोर्सेर की VS जो कि 450 वाला जो पावर सप्लाई आता है उसे यूज़ करने वाले हैं। और अगर आप फ्यूचर में रहकर यहाँ पर कोई भी ग्राफिक्स कार्ड यूज़ करते हैं जैसे कि मतलब 1650 सुपर वगैरह जैसे बजट में आकर, तो वो इसमें कैपेबल होएगा। आपको जो कि पावर सप्लाई मतलब यूज़ करने की या फिर चेंज करने की यहाँ पर कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो ये पीसी बिल्ड आपको फ्यूचर प्रूफ भी होने वाला है, तो यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगी। अगर बात करते हैं कैबिनेट की, तो कैबिनेट के बारे में मैं आपको इतना ही कहना चाहूँगा। अगर आप इस जो पीसी बिल्ड के साथ में देख रहे होगे कि RGB वगैरह, तो RGB इतनी ज़्यादा आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी क्योंकि हमें बजट में रहकर एक जो कि कैबिनेट यूज़ करना है। और मैं मानूंगा अगर आपके पास कोई भी पुराना सा कोई भी कैबिनेट वगैरह है तो आप उसे ही यूज़ कर लीजिए, आपको और पैसे यहाँ पर जो कि बचने वाले हैं। लेकिन अगर आपको पास कोई भी कैबिनेट नहीं, अगर आप नया कैबिनेट यूज़ करने वाले हैं, तो यहाँ पर अर्न पीसी की तरफ से आपको काफ़ी सारे जो कि अर्न स्पोर्ट्स के तरफ से वगैरह काफ़ी सारे जो कि ऐसे कैबिनेट देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि आपको 2-1 हज़ार रुपये में या फिर उससे भी जो कि 1500-1 रुपये में आपको अच्छे खासे RGB के साथ देखने के लिए मिल जाए। जैसे कि आप यहाँ पर स्क्रीन की तरफ देख ही सकते हैं, इस तरह से आपको कैबिनेट देखने के लिए मिल जाएगा जो कि आपको डिसेंट सा परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको दिलाकर देने वाले हैं। अगर आप इस जो कि पीसी बिल्ड की पूरी तरह से कॉस्ट देखें तो आपको 20,000 रुपये के पास देखने के लिए मिल जाता है। और इस जो कि 20,000 रुपये के प्राइस सेगमेंट में इस तरह से जो कि मैंने कंपोनेंट आपको बताया कि यार मतलब काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी आपको प्रोवाइड करते हो, परफॉर्मेंस भी मैंने आपको बता ही दिया कि आपको काफ़ी अच्छी यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। तो बस यार इस वीडियो के साथ इतना है। अगर ये पीसी बिल्ड आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो के एक लाइक जरूर कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके साथ का बेल आइकन भी प्रेस करें क्योंकि यहाँ पर मैं ऐसे जो कि पीसी रिलेटेड कंटेंट डालता हूँ। तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करके साथ का बेल आइकन प्रेस करें ताकि मैं आने वाली वीडियोस को नोटिफिकेशन आपको देखने के लिए मिल सके। बस यार इस वीडियो के साथ इतना ही, मिलता है आपको नई सही इन्फॉर्मेशन भरी वीडियो के साथ में, तब तक के लिए खुश रहे एंड गुड बाय।